आज की हमारी नई रेसिपी है चिकन जिंगर बर्गर। चिकन जिंगर बर्गर बनाने के लिए सबसे पहले हम हाफ के जी थाई की बोनलेस लेंगे, तकरीबन हाफ के जी मैदा लेंगे, सिरका लेंगे, चाट मसाला लेंगे, लाल मिर्च लेंगे, गरम मसाला लेंगे, ज़ीरा लेंगे, लहसुन अदरक का पेस्ट लेंगे, कुटा हुआ धनिया, कुटी हुई मिर्च, काली मिर्च और साल्ट लेंगे। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स चिकन को मैरिनेट करने के लिए इस्तेमाल होंगे, क्योंकि पहला प्रोसेस जिंगर चिकन बनाने के लिए मैरिनेशन का होता है। आइए देखते हैं मैरिनेशन कैसे होती है। सबसे पहले इसके अंदर सिरका ऐड करेंगे, उसके बाद चाट मसाले को ऐड किया जाएगा, चाट मसाले को ऐड करने के बाद इसमें जीरा को ऐड करेंगे, उसके बाद गरम मसाले को ऐड करेंगे, गरम मसाले के बाद हम पिसा हुआ बारीक धनिया इसको ऐड करेंगे, हस्बे ज़रूरत आपने साल्ट को ऐड करना है, जितना आप इस्तेमाल करते हैं हस्बे जायका आप साल्ट को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद ब्लैक पेपर को ऐड करेंगे, चिली फ्लेक्स, मोटी मिर्च, लाल मिर्च मोटी पिसी हुई, और इसके बाद लाल बारीक पिसी हुई मिर्च को ऐड करेंगे। और इसके बाद थोड़ा सा इसके टेस्ट को एनहेंस करने के लिए सोया सॉस को ऐड करेंगे। आप चाहें तो सोया सॉस ऐड कर सकते हैं। और सबसे बाद लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे। ये जिंगर चिकन का मैरिनेशन प्रोसेस है, और इन तमाम मसाला जात को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे, मतलब मैरिनेट करेंगे। अब इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया जाएगा। उसके बाद मैदे के अंदर आपने सबसे पहले लाल मिर्च ऐड करनी है, बारीक पीसी हुई, थोड़ी सी आपने ब्लैक पेपर को ऐड करना है, और इसके बाद मैदे के अंदर आपने हस्बे जायका साल्ट ऐड करना है, और उसको भी आपने अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है, क्योंकि मैदा जो है वो ब्रेडिंग के लिए इस्तेमाल होता है। ये दोनों एक ब्रेडिंग के लिए तैयार हो गया, दूसरा मैरिनेट हो गया चिकन। इसको अच्छे तरीके से जेंटली मिक्स करेंगे। हाँ, ये देखें, ये मैरिनेशन हो रही है। अच्छे तरीके से इसको मिक्सअप करेंगे, और मिक्सअप करने के बाद ये देखें मिक्स हो गया। अब इसको कम से कम आपने 2 से 3 घंटे के लिए इसको मैरिनेशन करने के बाद इसको फ्रिज में रख देना है, और उसके बाद इसका इस्तेमाल करना। ये देखें नाजरीन, आफ्टर 2 आवर मैरिनेशन के बाद कुछ इस तरह का ये आपके सामने आएगा, और ये ब्रेडिंग के लिए तकरीबन तैयार है। इसके अंदर मसाले तकरीबन अंदर तक चले गए होंगे। अब इसकी ब्रेडिंग करेंगे। ब्रेडिंग करने का सबसे आसान तरीका ये है, किसी ओपन या खुले बर्तन में आप ब्रेडिंग पाउडर लेंगे, जिसको हमने मैदे के अंदर, मैदा जिसको बोलते हैं, और मैदे के अंदर जो मसाला जाता है उसको ऐड करेंगे। इनको आपने बड़े ध्यान से और जेंटली इसको बार बार जो है इन्वर्ट करना है, और अच्छे तरीके से मैदे को इस गोश्त के अंदर जज़ब करवाना है। ये देखें, अच्छे तरीके से इसको मैदा लगाना है, और इसके बाद आपने जब पहली कोटिंग आपने करनी है, पहली कोटिंग अच्छे तरीके से आपने मैदा लगाने के बाद इसको डिप करना है पानी के अंदर। पानी के अंदर आपने डिप करने के बाद इसको दूसरी कोटिंग के लिए दोबारा मैदे में ऐड करना है। ये पूरा एक ब्रेडिंग प्रोसेस है। अच्छे तरीके से आपने इसकी
ब्रेडिंग करनी है। ये देखें, अब देखिएगा बड़े खूबसूरत इसमें क्लम्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे और मैदा जो है वो अपने अच्छे तरीके से लगाना, उसको डिप करना ब्रेडिंग पाउडर के अंदर, यानी कि मैदे के अंदर। जी नाजरीन, देखिए क्लम्स बनना स्टार्ट हो गए। ये तकरीबन आपने 1 से 2 मिनट इसकी ब्रेडिंग करनी है और उसके बाद इसको अलग किसी बर्तन में रख लेना। इसी तरह तमाम मीट को आप मैरिनेशन के बाद इसकी ब्रेडिंग करेंगे। जी नाज़रीन, अब हमारा ब्रेडिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया। अब हमने इसको फ्राई करना है। फ्राई करने से पहले आपने ये इंश्योर करना है कि आपका ऑयल जो है वो 170 डिग्री सेंटीग्रेड पे गर्म हो चुका हो और आपने इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाना है, यानी कि फ्राई करना है। और कोटेड चिकन की एक साइड को आपने मिनिमम 5 से 6 मिनट फ्राई करना है। 5 से 6 मिनट फ्राई करने के बाद इसके जो क्लिप्स होंगे, इसका जो कोटेड मटेरियल होगा वो ठीक से फ्राई हो पाएगा, अच्छे क्रम्स नजर आएंगे। आफ्टर 5 मिनट्स अब आपने इसकी साइड चेंज कर देंगे। दूसरी साइड को भी आपने तकरीबन 5 से 6 मिनट ही फ्राई करना है। ये देखिए हमारा चिकन तकरीबन तैयार होने वाला है। 5 से 6 मिनट तकरीबन पूरे होने के बाद आप इसे निकाल लेंगे। ये देखें जनाब, हमारा फ्राइड चिकन तैयार है KFC स्टाइल, और इसको आप बर्गर पैटी पे लगाएंगे और मज़े से खाएं।